मेरे भाइयों, आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ भारत में चलने वाली टॉप 3 ऐसी ट्रैक्टर्स जिनको इंडिया में लॉन्च हुए पूरे 50 साल से भी ज्यादा हो चुके हैं। तो मेरे भाई नंबर 3 पे आता है फोर्ड 3600, जो कि साल 1975 में लॉन्च हुआ था। और आज भी आपको फोर्ड 3600 ट्रैक्टर हमारे किसान भाइयों के पास देखने को मिल जाएगा। और इस ट्रैक्टर को लॉन्च हुए पूरे 50 साल से भी ज्यादा हो चुके हैं। और वहीं दूसरा ट्रैक्टर आता है आइसर 241। भाई आइसर 241 ट्रैक्टर साल 1960 में लॉन्च हुआ था और इसको आज लॉन्च हुए पूरे 64 साल से भी ज्यादा हो चुके हैं। लेकिन ये ट्रैक्टर आज भी आपको खेतों पे रेंगता हुआ नजर आ जाएगा। अब नंबर 1 पे आती है मैसी फर्गुसन 35। ये ट्रैक्टर लॉन्च हुआ था 1955 में। मतलब इस ट्रैक्टर को आज लॉन्च हुए पूरे 70 साल से भी ज्यादा हो चुके हैं।